गैस के प्रॉब्लम को लेके हम भी हो रहे बहुत ज़्यादा परेशान। आज हम लोग चले गए थे इंडियन के ऑफिस पे, बट उधर से भी हम लोगों को रिजेक्शन ही मिला, हमको गैस नहीं मिल रहा है। तो इस चक्कर में तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम भी हो रहा है हम लोगों के साथ। और हमारा जो क्लाउड किचन है उसमें ज़्यादातर आइटम में गैस ही यूज़ होता है, और अभी के टाइम पे हमने पिज़्ज़ा को बहुत ज़्यादा डिस्काउंट पे भी रखा है, जिससे ऑर्डर जो है ना पिज़्ज़ा पे शिफ्ट हो जाए। तो आज हमारे पास 2-3 ही ऑर्डर आए थे, और रात के लगभग 1 बजे ये ऑर्डर आया था। आप लोग भी पौधोजा किचन से खाना ऑर्डर करो, एक बार टेस्ट करो।